मेरा तो कंट्रीब्यूशन बहुत छोटा है. मैं तो बस रैंप पे मैं वॉक करूँगी और मैं ये ब्यूटीफुल ड्रेस पहन रही हूँ और आई होप बहुत मतलब फंड्स रेज होंगे बच्चे के लिए. आई थिंक दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग एंड आई थिंक फॉर ऑल ऑफ अस एज लॉन्ग एज एवरीवन हैज अ गुड इवनिंग एंड मेनली फंड्स आर रेज्ड फॉर स्माइल फाउंडेशन. सो वी रेज्ड फंड्स एंड वी आर एजुकेटिंग 750 गर्ल चिल्ड्रन थ्रू दिस इवेंट टुडे. दैट इज अमेजिंग. दैट इज सो दैट्स समथिंग दैट वी हैव जेन्युइनली डन. That is really बहुत इंपॉर्टेंस बढ़ता है. पहले तो आई मस्ट थैंक हर एंड टेल हर शी लुकिंग लवली इन माय आउटफिट. और वो अपना टाइम निकाल करके आते हैं और इनके आने से हम फंड्स रेज करते हैं थ्रू मेनी कॉर्पोरेट्स. तो जब एक स्टार स्टडेड शो होता है तो उससे हम फंड जो रेज करते हैं उससे बच्चों का एजुकेशन होता है. तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है. मैं कहना चाहूँगी कि कॉन्सेंट्रेट ऑन योर एजुकेशन. आई थिंक इट रियली गिव्स कॉन्फिडेंस एंड गिव्स यू द अपॉर्चुनिटी टू डू सो मच. बी हम्बल, बी गुड. And I think most importantly, be true to yourself and be good people. ये पहली बार नहीं है जो मैं स्माइल फाउंडेशन के लिए वॉक कर रही हूँ. आई थिंक इट्स अ ब्यूटिफुल इनिशिएटिव जहाँ ये छोटे छोटे बच्चों को हम एजुकेशन देने की कोशिश करते हैं. एंड इट्स लवली फॉर दिस पर्टिकुलर शो. वी ऑलमोस्ट रेज इनफ मनी टू फंड 700 गर्ल education. So I think that's wonderful. I think education by itself बहुत important है और ख़ास करके जब हम बेटियों को educate करते हैं हम उनका future secure करते हैं. तो I think it's very very important कि हम बच्चियों को पढ़ाएँ. क्यों, स्कूल जाना अच्छा लगता है ना? हाँ हाँ. Actually, two Christmases ago, it was my first Christmas away from home. I didn't want to be sad that I was missing my own family. So I actually teamed up with Smile Foundation then and did something for the kids and brought school supplies and chocolates and pens and papers and stuff. So I've been associated with the Smile Foundation for some time now, so I'm happy to be back with them. I love kids, like I really do. I'm a big kid at heart. I'm a dance teacher too. I've taught dance for many, many years. So I love kids, I really do. I've come for them. I think these beautiful kids. And I think not just me, I'm so glad that so many people, so many of them, gorgeous, I think women, they took our time and they could volunteer to be part of this noble cause. And in a lovely, I think, Archana Kochur's creations. Everybody is looking lovely and I think what cause we are here for makes it even more lovelier, which is for the smile of these lovely kids. So whatever they can raise funds out of this event, it's going to be used to promote and to support education of these lovely girls, of these lovely kids, which is the need of the hour. And I'm so glad that I could be part of this family. And you know, by today's event, all of us have managed to raise funds for 750 girl children's education. So all our efforts have been very well worth it. So yes, that's by the lovely Archana Kochar. I think she can explain it more. She just told me that the fabric that she's used is absolutely Ahimsa silk. So there's been no worm actually which has been killed to produce the silk. It's non-violent silk. Yeah, so that's one of its kind for the first time. कलेक्शन में से है. इट्स माई मिलिट्री डीवा कलेक्शन फॉर फेयर्स वुमेन ऑफ टुडे एंड आई थिंक इलियाना जस्ट एम्बॉडीज दैट कम्प्लीटली. आई थिंक शी इज सिनोनिमस विद टुडेज इंडिपेंडेंट स्ट्रॉन्ग फेयर्स येट हम्बल लेडीज एंड आई थिंक दे कुडंट हैव बीन अ बेटर पर्सन टू हैव वॉन माई आउटफिट. आई एम सो ऑनर्ड. बहुत ही अच्छा लग रहा है. आई थिंक इट्स रियली लवली दैट वी हैव फाउंडेशन यू नो दैट एक्चुअली सपोर्ट वुमेन एम्पावरमेंट एंड गर्ल्स एजुकेशन. आई थिंक इट्स ऑसम. It's the 8th season, Ramp for Chaps, yes. If I'm not mistaken. Yes. And I think bahut hi achhi baat hai. I'm very proud, very honored to be a part of this, definitely. Yes, and I'd like to also say that we are auctioning all the clothes on our website and a lot of the sales are going to go towards
Smile Foundation, and that's our contribution. I think it's so important, you know, I mean, everyone's equal. A difference nahi honi chahiye between men and women, and I think it's really important to educate women. Look at how strong we are, mainly. Yes. And I think the main thing is women can multitask as well, so our girls can do really well if they're educated, and I think it's so important, definitely important. Smile ke saath main kafi time se judi hui hu, especially jab bachchon ke बच्चों सेंट्रिक कॉज होती है तो ये मेरे दिल के बहुत करीब है. हाय हाय. एंड आई थिंक रिसेंटली हाँ हमारा एक ऐसे ही शो रैम फॉर चैम्स बैंगलोर में भी हुआ था एंड आई वाज देयर फॉर दिस कॉज क्योंकि बच्चे मुझे बहुत पसंद हैं. एंड बेसिकली ये जो रैम फॉर चैम्स है इट इज़ टू स्प्रेड अवेयरनेस अमंगस्ट द सोसाइटी ताकि लोग आके सामने बच्चों के लिए ये लोग फंड्स इकट्ठा कर सके फॉर द एजुकेशन ऑफ दीज चिल्ड्रन. आई थिंक इट्स ब्यूटीफुल, इट्स अ ब्यूटीफुल कॉज. देखिए भगवान ने इतनी सारी चीज़ें दी हैं. आई कंसिडर माई सेल्फ रियली आई थिंक आई एम वन ऑफ द प्रिविलेज्ड वंस एंड आई हैव नो कंप्लेंट्स. आई एम कंटेंट विथ व्हाट आई हैव इन लाइफ. तो मैं चाहती हूँ कि मेरी तरफ से अगर कुछ भी ऐसी मैं चीज़ कर सकूँ विच आई कैन गिव बैक टू सोसाइटी. एंड ये हमारी कल की यूथ है, ये बच्चे I think they're the most beautiful gift जो भगवान ने हमको दिए हैं. They're the most natural, innocent beings. So इन बच्चों के लिए मैं जितना कर सकती हूँ करना चाहूँगी. मैं बहुत खुश किस्मत मान रहा हूँ अपने आप को कि मुझे मौका मिला इसका भाग होने का. Smile Foundation के साथ मैंने पहले भी काम किया आई एम कलाम के टाइम पे जब उस बच्चे के साथ काम किया था. और लड़कियों के लिए हमेशा अच्छा लगता है. अभी मुझे मेरी बहन को एक बेटी हुई है 2 दिन पहले. सो मैं बहुत खुश हूँ एंड आई एम रियली हैप्पी दैट आई एम हियर एंड इन वट एवर स्मॉल कैपेसिटी आई कैन बी अ पार्ट ऑफ इट. ऑब्वियसली 100% बदला है. और मेरे घर पे जैसे मेरी बहन है उन्हें प्रायोरिटी ज़्यादा मिलती है और अब मेरी बहन को 2 बच्चे हो गए, एक लड़का और एक लड़की. अभी तो क्लियरली हमारा प्यार लड़की की तरफ ज़्यादा है. सो इट्स ऑलरेडी चेंजिंग. और आई थिंक अभी वो लड़का लड़की तो रहा ही नहीं, इट्स ऑल इक्वल एंड आई एम वेरी हैप्पी that it is equal. I think it was high time. तो मैं बहुत बहुत खुश हूँ कि ऐसा हुआ. देखिए एजुकेशन ही किसी भी सोसाइटी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सोसाइटी में अगर जो भी चेंज आएगा वो सिर्फ एजुकेशन से आएगा. और आई थिंक एजुकेशन इज द की टू ऑल द सक्सेस ऑफ ऑल द सोसाइटी. आई डू माई बिट आई ट्राई एंड डोनेट व्हेरेवर आई कैन एंड And I'm very aware about the problem that the country is facing in the field of education. Also today, as he supported us and he's come here, so through the support of celebrities like him, we have put an event together, and through this event we've raised funds to educate 750 girl children. So it is through the support of celebrities that we managed to do this. So it's very important people like him continue to support us.